सोराइसिस के साथ पीड़ित हैं और नहीं पता कि आपको क्या नहीं करना चाहिए, तो मैं आपको बताती हूँ। आपको हर वो चीज़ बंद करनी पड़ेगी जिसके साथ जो है आपका खून गंदा होएगा। इसमें सबसे बड़ी बात आ जाती है चाय, कॉफ़ी, अंडे, नॉनवेज, अल्कोहल, ये चीज़ें खाना बंद कीजिए। केमिकल का बॉडी पे उपयोग करना बंद कीजिए। केमिकल सुबह से लेकर रात तक आप यूज़ करते हैं। सबसे पहले टूथब्रश करेंगे या पेस्ट करेंगे, दैट्स फिल्ड अप विद केमिकल। उसके बाद नहाएंगे या फेस वॉश करेंगे, दैट्स फिल्ड अप विद केमिकल्स। उसके बाद साबुन या शैम्पू कुछ भी लगाएंगे, वो भी केमिकल है। उसके बाद क्रीम, लोशन, पाउडर जो भी लगाएंगे, फिल्ड अप विद केमिकल। जो कपड़े आप वॉश करके पहनते हैं, हैवी सर्फ या इस तरह के वॉशिंग एजेंट्स, फिल्ड विद केमिकल्स। हाथों को आप जो कह देते हैं हम कि हैंड वॉश करते हैं, बार बार साबुन लगाते हैं या सैनिटाइजर्स यूज़ कर सकते हैं, हाईली फिल्ड अप विद केमिकल्स। तो केमिकल्स का यूज़ करना पूरी तरह से बंद कीजिए।